दोस्तों आज की वीडियो में दोस्तों क्या दिखाएंगे आपको जो है थंबनेल देखकर पता चल गया दोस्तों क्या दिखाने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों इस गाड़ी का दोस्तों फुल इंजन का काम कर रहा हूं दोस्तों। इसको क्या क्या चेंज करना होता है तो ये दोस्तों मेरे पहले दोस्तों मैं 2 मेन बेरिंग को चेंज कर दिए हैं। कैरिंग का जो मेन बेरिंग होता है और ये NBC कंपनी का लगाया है, ये बहुत बढ़िया चलता है इसलिए। और दोस्तों ये पुराना वाला बेरिंग है क्योंकि इसका दोस्तों इस तरह से हिलाते हैं दोस्तों तो ढक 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 करता मतलब बहुत ही ढक ढक करता है। तो इसको दोस्तों हम चेंज कर दिए हैं क्योंकि ये जो ख़राब इसलिए होता है दोस्तों, इस ऑयल में डुबा नहीं है दोस्तों। ये NBC कंपनी का ओरिजिनल बेरिंग जो है। तो चलिए इसको हम दोनों फिटिंग कर देंगे। और दोस्तों ये जो कैरिंग है, ये कैरिंग है, इतना छोटा कैरिंग है, 70 सीसी का गाड़ी है ना दोस्तों। ये जो कनेक्टिंग रॉड का मैंने रिपेयरिंग किए हैं क्योंकि ये बहुत ही लूज हो गया था। और ये जो गजल पिन और ये बेरिंग जो है, बेरिंग को लगाएंगे और गजल पिन को दोस्तों फेंक देगा क्योंकि पिस्टन के साथ गजल पिन होता है। और ये जो दोस्तों पुराना वाला जो है पिस्टन है दोस्तों, ये बहुत ही घिस गया था दोस्तों। ये स्टैंडर्ड पिस्टन है, इसको जो हम लगाएंगे 25 साइज मैंने बोरिंग करके लाया है दोस्तों लेद से दोस्तों। ये ट्विस्टर लाइनर इस तरह से होता है क्योंकि इसका बीच में होल्ड होता है। तो दोस्तों ये देखिए, इसका बीच में देखिए चारों तरफ जो है होल्ड है क्योंकि इसी से दोस्तों पेट्रोल खींचता है और जो है इसका जो है डालते हैं। और दोस्तों ये महल कंपनी का TVS एक्सेल सुपर 70 सीसी और इसका जो है 25 साइज पिस्टन का साइज है और 620 रुपया इसका MRP है। चलिए इसको पिस्टन को बाहर निकालते हैं। देखिए ये 25 साइज पिस्टन है, इसको चलिए फिटिंग करते हैं। इसका मेन मकसद वीडियो का है दोस्तों, इसका पिस्टन का रिंग किस तरह से फिटिंग करते हैं। और 3 रिंग है और 2 जगह है, तो किस तरह से 3 रिंग को पिस्टन जो 3 रिंग है एक जगह में कैसे लगाएंगे दोस्तों। ये क्लच कटोरा है और चलिए ये कैरिंग जो है मैग्नेट का तरफ लगेगा और ये जो मैग्नेट का पल्ला है। और इसका दोस्तों ये मेन बॉडी क्लच का तरफ पल्ला है। और ये किकरेचर है, ये किकरेचर सिस्टम है। और दोस्तों किसी के बारे में किकरेचर के बारे में वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट कीजिएगा, कभी टाइम मिलेगा ऐसा गाड़ी मिलेगा और तो आपको वीडियो बना के दे देंगे। चलिए दोस्तों इस तरह से फिटिंग होगा। चलिए कैरिंग बैठाना तो बहुत आदमी जानते हैं, अगर नहीं जानते तो मुझे कमेंट कीजिएगा अच्छी तरह से किस तरह से ठंडा दिमाग से बैठाते हैं कैरिंग को और कैरिंग बेरिंग को, तो आपको वीडियो में बता देंगे। ये दोस्तों ये इसका जो है काम क्या है, इसमें दोस्तों पेट्रोल खींचेगा और वापस जो है एयर आने नहीं देगा। इसका किसी काम है, इस तरह से काम करता है। इसमें कार्बोरेटर में इस तरह से लग जाता है तो इसमें दोस्तों पेट्रोल खींचता है और वापस आने नहीं देता है इस तरह से, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इसको जो है इस तरह से दोस्तों इसको हम फिटिंग करते हैं और करेंगे। चलिए शुरू करते हैं फिटिंग का वीडियो। इस तरह से ये दोस्तों इस तरह से लगा, ये जो स्क्रू का में लगा हुआ 2 पत्ती है दोनों तरफ लगा हुआ, वही काम करता है। इसका जो है पेट्रोल दे देता है इंजन के अंदर लेकिन वापस आने नहीं देता है। और इसमें दोस्तों ऑयल लग कर दोस्तों जो पिस्टन में पहुंच जाता है क्योंकि पेट्रोल में ऑयल देना इसलिए पड़ता है। इस होल्ड में दोस्तों पेट्रोल खींच लेता है और ऑयल जो है बेरिंग कैरिंग के अंदर जो है लुब्रिकेट बनता है। इसका ट्विस्टर का सिस्टम ऐसा है। तो चलिए आपको थोड़ा बहुत जितना हो सके आपको बता दिए। तो इस वीडियो का तो आपको बार बार कह रहे हैं मेन मकसद पिस्टन रिंग फिटिंग करना है। अगर वीडियो अच्छा लगेगा दोस्तों तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और वीडियो को दोस्तों को, अगर आपका कोई दोस्त सीख रहा है सीखना चाहते हैं उसी को आप फॉरवर्ड कीजिएगा यानी शेयर कीजिएगा, तो वो भी मेरा वीडियो देखकर थोड़ा बहुत जितना हो सके नॉलेज मिल सके। चलिए इसको हम जो है पिस्टन को जो है दोस्तों फिटिंग किस तरह से करते हैं, चलिए शुरू करते हैं, वीडियो की तरफ चलते हैं। दोस्तों इसमें पैकिंग वैकिंग नहीं लगता है, इस तरह से थोड़ा दोस्तों लट्ठा लगा कर लगा देंगे, कोई टेंशन नहीं होगा क्योंकि इसमें ऑयल नहीं भी रहता और लीकेज होगा तो दोस्तों स्टार्टिंग और हर चीज़ का प्रॉब्लम हो भी सकता है। चलिए मेन मकसद में चलते हैं वीडियो की तरफ। पिस्टन रिंग किस तरह से फिटिंग किया जाता है दोस्तों। ये दोनों पिस्टन रिंग है यानी तीनों, ये पतला वाला है, ये हम जो है सेम पत्ती कहते हैं, रिंग जो पिस्टन का सेम पत्ती कहते हैं।
चलिए, ये ट्विस्टर का सिस्टम ये ऐसा होता है, 2 घाट होता है। और दोस्तों इस गाड़ी का सेम पत्ती लगता है क्योंकि इसका जो रिंग को हार्ड बना रहेगा, इसीलिए ये सेम पत्ती को डालना होता है। चलिए दोस्तों, ये टॉप 1 टॉप 2 दोनों रिंग हैं। और चलिए दोस्तों, मैं इस जो है सेम पत्ती जो है ये बैठा दी है टॉप 2 में। देखिए काला दिख रहा है, देखिए। और यहाँ पर डॉट है, डॉट का मुँह में इस तरह से बैठेगा। और दोस्तों यहाँ पर भी एक डॉट बना हुआ है। तो दोस्तों सेम पत्ती जो है टॉप 2 में डाल दिए हैं और टॉप 1 खाली रहेगा। और अभी जो है दोस्तों दोनों रिंग का जो पिस्टन होता है, सॉरी पिस्टन रिंग होता है, तो उस रिंग को हम जो देखिए ये सेम पत्ती है। सेम पत्ती जो है बैठाना बहुत ही आसान है, क्योंकि इसका मुँह दोस्तों इसका डॉट का बीच में रखिएगा, नहीं तो जगह नहीं मिलेगा। तो दोस्तों अभी जो हम इस टॉप 2 को डालेंगे, सेम पत्ती का ऊपर बैठता है टॉप 2। तो दोस्तों देखिए इसका मुंह भी आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि इसका जो मुंह दोस्तों है ये कर्नर जैसा बना हुआ है। देखिए कर्नर बना हुआ है। तो ये जो दोस्तों दोनों का सेम जो है कर्नर बना हुआ है इस तरह से, तो दोनों रिंग का। तो जो दोस्तों इसका डॉट बना हुआ है, एक जो है पिन जैसा बड़ा हुआ है, तो उसमें दोस्तों एडजस्ट करके उसका रिंग का मुंह जो दोस्तों एडजस्ट करके बैठाइएगा, तभी जो कोई टेंशन नहीं होगा। अगर दोस्तों उल्टा उल्टा लगा देते हैं तो इसका रिंग भी टूट सकता है। देखिए बैठा दिए हैं, इसका मुंह देखिए हम दाब रहे हैं इसका पिस्टन का रिंग को। देखिए दोस्तों ये गैप में देखिए इजी से एडजस्ट हो रहा है। देखिए इस तरह से दोस्तों रिंग फिटिंग होता है इस ट्विस्टर इंजन का। और अभी दोस्तों टॉप 1 डालेंगे दोस्तों। यहाँ इसका भी दोस्तों पिस्टन रिंग का जो मुंह जो है ये कॉर्नर बना हुआ है। तो चलिए दोस्तों इसको भी हम बैठाएंगे, अच्छी तरह से बैठाइएगा। कॉर्नर जिस तरह से है वो कॉर्नर को दोस्तों पिस्टन का नीचे रहेगा, ठीक है। देखिए दोस्तों ये मैं 4 स्टार इंजन का इस तरह से रिंग बैठाता हूँ, बहुत ही आसान होता है। आप भी एक बार ट्राई कीजिएगा, तभी जो आप कमेंट में बताइएगा कि हाँ अच्छा हो रहा है कि बुरा। देखिए दोस्तों ये भी उस डॉट में दोस्तों यानी ये जो है बड़ा हुआ हिस्सा जो है इसमें को दोस्तों अच्छी तरह से कैप्चर हो रहा है, नहीं काम कर रहा है। दोस्तों ये देखिए रिंग घूम गया, क्योंकि रिंग ऊपर उठ गया इसलिए। अगर रिंग जो है दोस्तों पिस्टन के अंदर दबा हुआ रहेगा तो इस रिंग जो है नहीं घूमेगा, लेकिन दोस्तों 4 स्टार इंजन में रिंग घूम जाएगा। चलिए दोस्तों, और इसका भी क्लच पर लगा हुई इस जो क्लच शू जो है इसको भी चेंज किए हैं दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। और दोस्तों इस क्लच को दोस्तों किस तरह चेंज करते हैं, क्या करते हैं, सारी वीडियो अगर देखना चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर जरूर कीजिए दोस्तों। थैंक यू फॉर वॉचिंग। दोस्तों देखिए गाड़ी स्टार्ट हो गया, कोई टेंशन नहीं है दोस्तों। इसका ठीक उठाना पड़ रहा है दोस्तों। गाड़ी को चालू करते हैं और स्टार्ट करते हैं और दिखाते हैं कितना साउंड बढ़िया हुआ है, क्योंकि साउंड जितना आपको सुनने मिलेगा। देखिए दोस्तों ये चेन का साउंड है, कोई साउंड नहीं है दूसरा। और गाड़ी का साउंड जो कितना बढ़िया हुआ है, न्यू जैसे हो गया। दोस्तों यही है BDUT वही गाड़ी है, क्योंकि मैं ये दिखा रहा हूँ प्रूफ के लिए, क्योंकि दूसरा गाड़ी का वीडियो भी बोल सकते हैं आप लोग, इसलिए। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।